गाइज, वेलकम टू माय एएस इंग्लिश ग्रामर फॉर यू चैनल में आपका स्वागत है गाइज। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लेकर के प्रेजेंट हैं 5 ऐसे वर्ड लेटर्स साउंड, ठीक है, ए से रिलेटेड। अब इसकी बिल्कुल शुरुआती से 0 नंबर से लेकर के हम स्टार्ट करने वाले हैं। यदि फुल वीडियो वॉच कर लिए तो आई होप आपको इंग्लिश पढ़ने बोलने में कोई हेसिटेशन नहीं रहेगा। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर ए के प्रोनाउंसिएशन के नियम जान लेते हैं। रूल नंबर 1, जब 2 कॉन्सोनेंट के बीच ए आए तो ए, एग्जाम्पल फॉर से नाउ लेट्स गो, देखेंगे मैट, मैट ए होगा। म प्लस ए प्लस ट मैट, चटाई होता है। कैट, फैट, रैट, ये तो हो चुका। अगला देखेंगे ए के उच्चारण के नियम। यहाँ पर रूल नंबर 2 है। तो यहाँ पे क्या होगा कि स्पेलिंग प्लस ए प्लस कॉन्सोनेंट प्लस ई, यानी ए के बाद ई आए तो क्या होगा, ठीक है। अब देखते हैं, कॉन्सोनेंट रहेगा फिर इसके बाद ई आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में क्या है कि ए दिया हुआ है, फिर हमारा कॉन्सोनेंट है, फिर ये ए है। यहाँ पर आई होप कि इसका प्रोनाउंसिएशन देखेंगे, श है प्लस वेज, सो वेज, सो वेज, ठीक। तो सो वेज यानी वी ए के बाद कॉन्सोनेंट हमारा यहाँ पर है तो ई हो गया, ठीक। सेम उसी तरह से अभ्यास के लिए आप कई चीज़ आपके सामने दिया गया है। यम हमारा कॉन्सोनेंट है, इसके बाद ई है, ए के बाद के कॉन्सोनेंट है, ई है। तो इस तरह से इसके प्रोनाउंसिएशन को, स्पेलिंग को आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है ए के उच्चारण के नियम चल रहे हैं। तो यहाँ पे तीसरा नंबर रूल नंबर है, ए के बाद यदि क्या है, आर ई एस टी एस के आ जाए तो यहाँ पर फार जैसे है, यफ प्लस आ प्लस र, फार होता है जिसके मीन्स दूर होता है, ठीक। उसी तरह से ए के बाद यहाँ पे एक सेकेंड, ए के बाद देखेंगे आर है और ए के बाद गाइज यस के दिया हुआ है, यस के हमने बताया। फिर ए के बाद यस टी है तो यस टी यहाँ पर है, और ए के बाद आर है तो आर है। और इसी तरह से गाइज उच्चारण को आप करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा 4 रूल नंबर, ए के बाद क्या है, आई वाई आ जाए तो यहाँ पर क्या होगा। एग्जाम्पल में देखेंगे ए के बाद हमारा यहाँ पर आई आ गया, बेल है। नेक्स्ट है पे, ए के बाद वाई हमारा आ गया, वे या वाई है, आई एन हो गया, ठीक है। तो सेम नेक्स्ट देखते हैं 5 रूल आपका इंक्लूड क्या कह रहा है। तो यहाँ पे ए के बाद डबल यल का आ जाए तो क्या होता है, आ हो जाता है। यहाँ पर अब देखेंगे टाल, क्वाल, काल, स्मॉल, आ का प्रोनाउंसिएशन होने लगता है। तो यहाँ पर सेम उसी तरह से हमने बताया कि ए के बाद ई वाई आए जाए तो ए हो जाता है। जैसे यहाँ पे वेल प्रोनाउंसिएशन हो रहा है लास्ट में, वेल, ठीक है, वेल, एक सेकेंड, इसका उच्चारण हो रहा है। नेक्स्ट है पे, ए, वे, रेन। तो आप प्रोनाउंसिएशन करके देख सकते हो। सेम इसी तरह से यहाँ पे आ हो जाता है, ए के बाद जब आर ई एस टी यस के आ जाए तो आ हो जाएगा, ठीक है। स्टार, आश, कास्ट। तो अब रूल नंबर हम 7 की तरफ बढ़ते हैं। 6 भी हमारा हो, 6 नहीं हुआ है, 6 को देख लेते हैं एक बार। ए के बाद आर ई आ जाए तो ए, यहाँ पे ए हो जाता है, केयर, के एयर हो जाता है, डेयर, देयर, शेयर। नेक्स्ट 7 है और लास्ट है। ए के उच्चारण में देखेंगे ए आई के बाद आर आ जाए तो यहाँ पे एयर, एयर, एयर का प्रोनाउंसिएशन होता है, एयर, शेयर, लेयर। तो इस तरह से हो जाता है। 8 नंबर देखेंगे, ए यू ए डब्ल्यू आ जाए तो वहाँ पे आ हो जाएगा, ठीक है। डाटर,
यहाँ पे आप देख सकते हैं ए यू है तो क्या हो जाएगा, आ हो जाएगा, डाटर, डा आ गया यहाँ पर, ठीक है। ना यहाँ पर बीच में हो रहा है प्रोनाउंस सा लो। तो इस तरह से प्रोनाउंसिएशन आई होप कि आप समझ सकते हैं हो रहा है। और बस आज की क्लास यहाँ तक। यदि आपको समझ में आया हो तो नेक्स्ट पार्ट वीडियो के लिए कमेंट करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गॉड ब्लेस यू।